वाइफ के साथ तो घूमने जाओ ना आप, तो 2 रुपए का सोच के जाओ, 5 रुपए खर्च हो जाते हैं, ठीक है ना। मैं गया, इनको लेके गया, इनके पसंद की चीज़ें खिलाई, इनके पसंद का चॉकलेट खरीद दिया। हम बोले बहुत दिनों बाद बाहर ऐसे आइए, तो चलो जो मन है वो खरीद, जो पसंद आ रहा था वो सब चीज़ करके तो हम आया। जब हिसाब किए तो 2 मिनट के लिए बेहोशी छाया, फिर अपने आप को कंट्रोल किए हम। दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आपका फिर से स्वागत है, और आप देख सकते हैं हम लोग हैं रेडी। हम लोग जा रहे हैं डॉक्टर के पास फॉर नॉर्मल चेकअप। आज हम लोग को डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट था, तो अभी बस हम लोग निकलने वाले हैं, और डांटी बस बाल ठीक कर रही है, उसके बाद हम लोग निकलेंगे। तो जैसा भी होगा वहाँ पे जाके आपको सब कुछ बताते रहेंगे। तो हम लोग पहुंच चुके हैं डॉक्टर के पास। और दोस्तों बता दो, मुझे बहुत लो सा लग रहा, नहीं पता क्यों। तो ज़्यादा देर का काम अच्छा भी नहीं नहीं, है, फटाक से हाँ ज़्यादा देर का काम भी नहीं है, फटाफट काम हो जाएगा। नॉर्मल रूटीन के लिए आया है। होता है। हाँ वो नॉर्मल रूटीन के लिए आया है, फटफट होगा। उसके बाद फिर हम लोग को निकलना भी है, दूसरी जगह काम है, क्योंकि आपको पता है कि बेबी शावर की तैयारी शुरू हो गई है। तो उसी से रिलेटेड हमको थोड़ा सा काम से भी निकलना है। तो डॉक्टर के पास से हो के हम वहाँ पर सीधे अपना कुछ एक काम निपटाते हुए आएंगे। फिर जब सारा काम निपट जाएगा, फिर सारी चीज़ें आपको दिखाई ही जाएंगी, बताई ही जाएंगी। तो बस हम लोग पहुँचने वाले हैं, फिर पहुँच के आपसे मिलते हैं। बेड रेस्ट नहीं होता। अब हॉस्पिटल में कब जाके विजिट कर ले, कब अच्छा कर लो, क्योंकि अब टाइम आ चुका है। हाँ। कहते हैं चुकंदर भी खा रहे हैं, आपने आयरन की गोली दी वो भी खा रहे हैं। अनार भी अनार का वो दिमाग अच्छा नहीं नहीं लगता लगता। लेकिन वो छिलके मारने में चलेंगे था। दिमाग से निकल गया ना यार अनार का दिमाग से निकल गया। चुकंदर पे तो बहुत स्ट्रिक्ट थे हम लोग। एप्पल अनार, चुकंदर में तो बहुत स्ट्रिक्ट थे हम लोग कि इनको देना है देना है। चुकंदर एप्पल अनार, इसका अगर जूस बना लोगे ना, साथ में गाजर भी डाल दोगे, अच्छा, इसका 1 कप जूस बना लो। तो चुकंदर क्या उबला रहेगा कि कच्चा रहेगा? नहीं, कच्चे का बना जूस तो बन जाएगा कच्चे चुकंदर का। मिक्सर में एप्पल डालो, चुकंदर डालो, गाजर डालो, चुकंदर एप्पल अनार गाजर, ठीक है। जूस बना लो। थोड़े से ग्रेप्स भी डाल दो, ग्रेप्स भी मैं खा रही हूँ, और थोड़े से ऑरेंजेस भी डाल दो। ऑरेंज ग्रेप्स बनाना, ये सब क्या है? ये विटामिन सी है, तो नेचुरल विटामिन सी जा रहा है नेचुरल आयरन में। इनके फ्रूट्स में रेगुलरली बेसिस कई बार इतना खाया नहीं जाता ना, तो अगर नहीं खाया जाए तो 1 कप जूस निकाल के दो। इनको फ्रूट्स पसंद है बहुत ज्यादा, बहुत पसंद है। और ये रेगुलर बेसिस पे हमारा ऑरेंज, एप्पल, ऑरेंज में विटामिन सी है, ग्रेप्स, गुआवा में विटामिन सी है। आपका ऑरेंजेस और अनार बहुत अच्छे हैं, एप्पल, ये सब अच्छे फ्रूट्स हैं। ये तो बेर भी आया है, खा लो। वो भी ना लाके दिए तो खाई थी बेर। सारे फ्रूट्स अच्छे हैं, सारे खाओ। जी वो सब खा रही हूँ। और संतरा का भी ऐसा कि मैं 2-2 3-3 खा लेती खा लो, हूँ, संतरा 4-4 बहुत खा लेती हूँ, विटामिन सी और फाइबर, पेट भी टाइट। अभी तो इनको थोड़ा भी बुरा लगता है तो इनके लिए सबसे अच्छा ऑरेंज खाती है भर भर के, ताकि वो जी मचलना भी बंद हो जाए। अच्छा, नो प्रॉब्लम। स्ट्रॉबेरी भी खा रही हूँ, वो भी ना सब सही है ना, सब अच्छा है। अनार छूट रहा था, आज ही ले आएंगे, टेंशन। तो दोस्तों हम लोग का चेकअप हो चुका है। और हम लोग का, मैं क्यों बोलती हूँ मेरा, सिर्फ मेरा रूटीन चेकअप हो चुका है, और बिल्कुल फिट एंड फाइन है ना लाली? सब रिपोर्ट अच्छी है, सब चीज़ अच्छी है, जो नॉर्मल चेकअप होती है जो मेरी बढ़िया है। हाँ, फिटल हार्ट रेट जो भी है, फीटल हार्ट रेट है ना, जो भी है सब अच्छा, मतलब कि जो सब है बढ़िया है। और आज मुझे थोड़ा सा लो लग रहा है, और थोड़ा आज काम भी है, एक्स्ट्रा काम भी है। अब जाएंगे फटाक से थोड़ा सा कुछ, हाँ मार्केट में काम है, तो उसको करते हुए घर निकलेंगे। तो दोस्तों आप घर पे ही जाके आपसे मिलते हैं और बातें करते हैं। आ गए ले, मम्मी पापा आ गए कुकी के लिए भी लेके आए हैं। कुकी के लिए देखो ना क्या लेके आए हैं।
क्योंकि यहाँ पे बेटा हाँ मम्मा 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 को क्या हो गया? मम्मा का फ्रूट कुकी खाती है, कुकी का फ्रूट मम्मा खाती है, क्या करती है? चिकन पे उसको चिकन पे कॉन्सेंट्रेट है वो। चिकन भी आया है आज मेरी कुकी, चिकन खाएगी, बहुत नक्का चुकी कर रही है, ना अंडा खा रही है, ना पनीर खा रही है, ना दही खा रही है डार्लिंग? कुछ भी नहीं खा रही। देखो क्या क्या लेके आए। हाँ फ्रूट में क्या क्या लेके आए डार्लिंग? ये देखो ना, ये सेब है, हाँ हाँ हाँ, ये ऑरेंज है, अनार है, अनार है, ये केला है, हाँ केला है, अंगूर है, अंगूर और तो, ये गाजर। मैं आपको बोला गाजर भी। गाजर को इंक्लूड करने के लिए। हाँ तो दोस्तों क्या हुआ था कि फ्रूट लेने चले गए थे, मैं बगल से दूसरे सामान ले रही थी, इसलिए मुझे पता नहीं था क्या क्या फ्रूट लेना है। ये क्या क्या पतिदेव ले लिए हैं, है ना? फटाफट हम तो तुमको छोड़ के चलेगा, हम लेते ज़्यादा लेट हो जाएगा। हाँ हाँ हाँ, तो हम लोग घर आ चुके हैं और आपको जैसे हमने बता ही दिया था कि डॉक्टर से मिलने के बाद हम लोग थोड़ा मार्केटिंग वगैरह करने लग गए थे, जिस कारण ना बहुत थक गए हैं। और ये तो नहीं चाह रहे थे कि मैं मार्केटिंग करूँ, रिलेटेड कुछ चीजें थी जो मैं नहीं ला सकता था। ये हाँ बेबी शावर से रिलेटेड कुछ शॉपिंग बच रही थी, तो वो सोची थी कि मैं जब नीचे चली ही गई हूँ तो मैं क्यों नहीं लगे हाथ में हाथ मार लेती हूँ, है ना? तो बहुत बड़ा हाथ मार लिया मेरे पति का, है ना? तो ही बेचारे मेरे पति अपना हिसाब किताब करेंगे। तो दोस्तों हम दोनों थके हुए, थोड़ा रिलैक्स करते हैं, हिसाब किताब करते हैं, फिर आपसे मिलेंगे। क्या लेके आ गए? क्या लेके आई है? क्या लेके आई है? ये कहाँ से मिला बेटा? ये नया चिमटा जो हम लोग नहीं खरीदे थे, ओह माय गॉड, कहाँ से मिला बेटा? कहाँ से मिला ये क्यूटी पाई? कहाँ से मिला ये? इसको ये कहाँ से मिल जाता है? और हर चीज को तोड़ना खाना क्यों रहता है इतना? हाँ कहाँ से मिला बेटा ये? कहाँ से मिला ये तुम्हारे पास है? इसके खिलौने दिखाओ वहाँ पे, इतने सारे हैं। ये तो थोड़े खिलौने, और ये तो सब आधे रूम में उधर फेंका हुआ है। सब वहाँ फेंका हुआ, बाहर रखे हुए हैं। खेलो ना बेटा, ये तो केला कुछ खाओ, नहीं है, केला खाओ। इसका और डबल खिलौना रखा हुआ है। इसको मुझे भी चाहिए। दोनों मोजा यहाँ पे देखो, ये बस ले। इसके बता दो दोस्तों, ये डबल खिलौने बाहर रखे हुए हैं इसके, और ये चाहिए इसको, और उसको वो नहीं अपने खिलौने ये चाहिए। देखिए देखिए देखिए, इतनी बदतमीज लड़की है ना। ओ जाओ लेके आओ। चलो लेके आओ। कहाँ है? उसको बेवकूफ़ बनाना नामुमकिन है। हाँ क्या पापा बेवकूफ़ बना रहे हैं? उसको पता है पापा के हाथ में, उसको पता है पापा के हाथ में, कहाँ है? उसे सब पता है कि पापा के हाथ में है। देखो इसके साथ गेम खेलते, देखो देख देख, बैठ बैठ, सिट, देखे सिट सिट सिट, बैठा था, गेम देखो गायब हो जाएगा। एक दो ओम गायब गायब, नहीं है नहीं है। अब ला देते देखो, देखो आ गया। उसको सब पता है, उसको सब पता है भाई। मैं क्या एक्साइटेड होना रे, चिमटा पे चिमटा खरीद के हम भिखारी बनते जा रहे हैं। इसके लिए नया चिमटा खरीदते जाए, है ना? दो उसको चिमटा। ये देखिए कलर लगा, हाँ, चुकंदर का कलर लगा है। चुकंदर यहाँ पे पूरा चिपका के रात भर यहाँ सोई हुई थी। सुबह हम देखे तो चुकंदर का दाग लगा। चुकंदर का दाग गंदी रहने में तो इसको बहुत मजा आता है। इसको ऐसे ही लेटा दो, ले इसको ना उठा के फेंक दो, फेंक दे डार्लिंग, लाइट आ रही है बीच में, फेंक दे। और बदमाशी करेगी? नहीं वो कोई बदमाशी नहीं करेगी डार्लिंग। अभी जाइए, ड्रेसेस चेंज करिए, फ्रेश होइए, फिर अपन बाद में खाना खाते हैं। हाँ रात का टाइम हो चुका है, हम लोग भी फ्रेश हो गए हैं, आराम किए थे। ड्रेसेस हम लोग का चेंज हो गया है, इनका ड्रेस चेंज नहीं हुआ क्योंकि ये फिर बीच में काम से थोड़ा नीचे गए थे, तो वो अपना बिजी थे, और मैं आराम से ड्रेसेस चेंज करके थोड़ा रिलैक्स की। और बता दूं, रात का डिनर भी मैंने बनाया, तो उसी में मैं लगी हुई थी, सब कुछ करके फ्री होके बैठ गई हूँ, तो अब रिलैक्स हो थोड़ा सा। और डॉक्टर के पास गए थे, तो डॉक्टर ने क्या बताया, तो एक तो नॉर्मल रूटीन चेकअप के ही लिए गए थे। तो जो नॉर्मल चेकअप होता है, सब फिट एंड फाइन है, सब बढ़िया है, सब अच्छा है, बस यही हुआ। और कुछ ऐसा कुछ स्पेशल था नहीं, तो होता कुछ तो आपको ज़रूर बताते हैं। और स्पेशल बात और ये है कि और फिर उसके बाद हम लोग थोड़ा हम लोग मार्केट वगैरह भी निकलने लगा, क्योंकि अब हमारा बेबी शावर का टाइम आ रहा है, और हम लोग का मुहूर्त बन चुका है, मार्च में बना है। और मेन था कि डेट का फिक्स नहीं था, अब डेट भी फिक्स हो गई है, और मेन पापा से भी मेरी बात हो गई है। ये था कि जो डेट मिली है स्टार्टिंग में, मार्च के स्टार्टिंग में ही होगी,
तो जो डेट मिली तो पापा से पूछना था, कंफर्म करना था कि वो डेट में आ सकेंगे कि नहीं आ सकेंगे अगर बाई चांस, और लास्ट तक भी वो आ सकते हैं अगर, तो हम डेट को चेंज कर देंगे। तो पापा का कहना था कि बेटा मार्च में पूरा मेरा एग्ज़ाम टाइम निकलेगा, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो और फिर अप्रैल में भी फिर उनको ऑर्गेनाइज वगैरह सब कुछ करना रहता है, तो कोई मतलब नहीं था। अप्रैल में तो वैसे भी करना नहीं था, मार्च में ही करके निपटाना था। तो पापा का आना कैंसिल हो गया, क्योंकि कल के ब्लॉग में मैंने आपको बताया था कि पापा आ पाएंगे कि नहीं आ पाएंगे ये बता दूंगी, और उसी हिसाब से हम लोग का डेट डिसाइड रहता, उन्हीं पर डिपेंड था कि पापा का जैसा होगा उसी हिसाब से डेट जब फिक्स करेंगे तब आपको बताएंगे। तो पापा का भी ये हो गया कि नहीं आ पाएंगे, तो उनको फोर्स करना भी कोई मतलब का नहीं, क्योंकि वो भी हाँ, सब हाँ हर कोई busy होते जहाँ हैं। बिजी होते हैं, जॉब करते हैं, तो वो नहीं कर सकते। लेकिन पापा की इच्छा थी कि मम्मी आ जाए, तो मेरा मन था, लेकिन मैंने बोला कोई बात नहीं, रस्म तो जो होती रहेगी, लेकिन डिलीवरी टाइम में मम्मी आएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसलिए मैंने बोला मम्मी को आने की जरूरत नहीं, मम्मी डिलीवरी टाइम में आएंगी अच्छा रहेगा। तो फैमिली के कुछ मेंबर अपने प्रॉब्लम की वजह से नहीं आ पाएंगे, तो बाकी जो होगा सो आएंगे ही। तो दोस्तों उसकी तैयारी में हम लोग लगे हुए हैं, अब जब होगा तो आपको बताएंगे ही। आज लेकिन बहुत सारा काम करके हम लोग लगभग तैयारी कंप्लीट मुझे लगता है कि सारी तैयारी हो चुकी है, चुकी है, जो हाँ। बची कुछ चीजें थी ना वो बस दोस्तों, लाना है, दिए है लाना है, बस इतना काम बचा हाँ, हुआ है। और कब होगा कैसा होगा तो वो आपको इन्फॉर्मेशन हम देते ही जाएंगे, बताएंगे ही। तो मैं भी काम करके फ्री हो चुकी हूँ, आराम से हम लोग खाना खाएंगे, और जब खाना खाएंगे तो आपसे मिलेंगे खाने पे। लग चुका है हम लोग का खाना, खाने में बना है चिकन, क्योंकि आजकल नहीं पता मेरे पति देव को कौन सा भूत सवार है, हर दूसरे दिन उनको चिकन चाहिए आजकल। और खाते हैं बोलते हैं मेरे को फील नहीं हुआ खाया हूँ। कल इतना मन कर रहा था चिकन खाने का, बोले यार चिकन खाते यार संतुष्टि नहीं मिल रहा था, सेटिस्फैक्शन नहीं और मिल हर रहा दूसरे था। दिन बोलते थे संतुष्टि नहीं मिली, हर दूसरे दिन बोलते हैं संतुष्टि और नहीं उसके मिली। बाद खाने के बाद है हमारे पास चॉकलेट, सिल्क बबली, जिसको एंजॉय करने वाले से फूला फूला सिल्क इसको बोलते हैं। क्योंकि बबली क्या- नहीं है ये, फूला फूला सिल्क। फूला फूला वही बबली ही है, अरे मजाक कर रहे हैं। सिल्क बबली बड़ा वाला। क्या हुआ था, ये मार्केटिंग कर रहे थे ना, तो ये दिख गया तो मुझे खाने का क्या होता है, मन कर वाइफ गया। के साथ घूमने जाओ ना आप, तो 2 रुपए का सोच के जाओ, 5 रुपए खर्च हो जाते हैं, ठीक है ना। मैं गया, इनको लेके गया, तो इनके पसंद की चीज़ें खिलाई, इनके पसंद का चॉकलेट खरीद दिया। हम बोले बहुत दिनों बाद बाहर ऐसे आइए, तो चलो जो मन है वो करो, जो पसंद आ रहा था वो सब चीज़ करके। तो हम आया, जब हिसाब किए तो 2 मिनट के लिए बेहोशी छाया, फिर अपने आप को कंट्रोल किए हम। अब बोलते बात यार पत्नी को लेके आना बेकार है यार, तुमको पता, तो तुमको लेके जाना बेकार है यार, तुम तो डबल ट्रिपल खर्चा करवा देती हो। तो होता है दोस्तों, कभी कभी तो करना चाहिए ना। बढ़िया शॉप पे जाओ तो हाँ यस कम कम कम। हाँ, जो बोलते ये खाना, ये बेचारे मना भी नहीं कर पाते हैं, मुंह में बोलती थी डार्लिंग ये चाहिए ये चाहिए, ये बेचारे कुछ बोलते हाँ हाँ डार्लिंग ले लो ना ले लो ना। अब क्या करें, वहाँ कुछ हम बोल अकेले तो सकते जाते नहीं हैं है। किसी दुकान में, बता अबे रहने दे, 10 रुपए वाला चॉकलेट ला। अभी भी जाती है तो सिल्क सीधे उठाती है ना। चलो कोई नहीं, ये सब लाइफ। तो दोस्तों मेरे पति देखो बहुत जोरों से भूख लगी है, क्योंकि एक तो चिकन उनका बना था, 1 घंटे से वो कर रहे हैं कि बन गया तो लाओ, बन गया है तो लाओ। तो बन करके मैं रखी हुई थी, फिर दूसरे काम में लोग बिजी थे। तो दोस्तों फटाफट जाते हैं हम लोग, खाना ना खाते, क्योंकि दिन भर से थक भी गए हम लोग, बहुत ज़्यादा थक भी गए हैं। तो मिलेंगे आपसे कल। आई होप कि हमारे ब्लॉग आप लोग को अच्छे लगते होंगे, अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे ब्लॉग्स की नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलते रहे। तो हम कल मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। टेक केयर, गुड नाइट।